वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत के साथ होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो सबसे पहले तो वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। आज के व्लॉग का सीन ये है कि आज मैं जा रही हूँ। सबसे पहले मैं कैमरा साफ खोलूं, मुझे लग रहा है थोड़ा ब्लर है। तो अभी मैं जा रही हूँ मामा के साथ डाई करवाने। ये मामा रेडी होके खड़ी हैं। कहाँ जा रहे हैं हम? डाई करवाने आपका। आज जैसा कि आप लोगों को पता है मेरी बर्थडे आने वाली है, लेकिन इस दफा मेरी बर्थडे डाडी मनूस है। वो इस वजह से कि ये देख ले मेरे पैर की हालत। अभी तक मेरा पाँव जो है ना वो सही नहीं हुआ, लेकिन खैर हम लोग जा रहे हैं डाई करवाने के लिए, क्योंकि अभी मेरे पाँव पे हमने कोई प्लास्टर वगैरह नहीं करवाया, कोई कुछ ऐसा कुछ नहीं करवाया। अभी मैंने सोचा इसको थोड़ा सा प्रॉपर खराब कर लें, डाई करवा लें। डाई बहुत जरूरी है, फिर डाई के बाद प्लास्टर करवाएंगे। ठीक है ना मामा? हाँ जी, चलो बेटा जल्दी। मामा को इस वक्त जल्दी पड़ी हुई है कि इस टाइम पे इतनी लेट हो गया। पता कॉलर तो अपना ही है, फिर हम जिस टाइम मर्जी जाए हमारा काम हो जाएगा। लेकिन अब मैं ब्लॉग बंद करके ना सीढ़ियाँ उतरूँ। ये देखें सीढ़ियाँ ऐसे उतर रही हैं, इन्हीं सीढ़ियों में से गिर के तो मेरा सारा पाँव खराब हो गया। आराम से करना। मुझे लग रहा है 2-3 दिन तक मेरा पाँव डेड हो जाना है, फिर प्लास्टर होना है। लेकिन अभी फिलहाल हम चलते हैं, फिर आपको वहाँ चलते हैं। तो फाइनली अभी का सीन ये है कि मैं पॉलर आ चुकी थी, और अब आज मैंने सोचा था कि आज मैंने डाई करा लेना है। बंदे की टांग टूटी हो चाहे जो मर्जी हुआ हो, फैशन पूरा होना चाहिए। ये देखे जरा मेरा पाँव जो है ये यहाँ पे मैंने रख लिया। ये जो मेरे बाल हैं, वैसे तो मेरे वहाँ पे कटवा के ना बाल इतने छोटे हो गए, लेकिन मामा क्या बोल रही है, मैं ब्लॉग बना रही हूँ। तो अब वहाँ पे कटवा के मेरे बाल इतने छोटे हो गए, लेकिन अब मैंने सोचा कि इनको डाई कर ले, क्योंकि मेरी बर्थडे आ रही है। हर साल मैं अपनी बर्थडे पे अपना कलर चेंज करती हूँ, तो अभी मैं डाई कराऊंगी। फिर घर जाके जिक्रिया को सरप्राइज देंगे। पीछे इन लोगों ने बात नहीं आना बोलने से। घर जाके जिक्रिया को सरप्राइज देंगे कि कौन सा हेयर डाई करवाया मैंने। अभी बस करवाते हैं, फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। हाँ जी, तो गाइस फाइनली मेरा डाई कंप्लीट हो चुका है, और ये आप देखें फाइनली। अच्छा, सब ये सोच रहे होंगे कि मैंने जो है ना अपने थोड़े से बाल छोटे करवा लिए हैं। ऐसी बात नहीं है। असल में मैं उम्रे पे गई थी ना, तो वहां पे मेरी जो कटिंग थी पहले उम्रे के वक्त, थोड़ा सा वो जो था ना पहले उम्रे के वक्त, थोड़े से बाल जो थे उन्होंने मेरे ज्यादा कट कर दिए। लेकिन अब अल्लाह का शुक्र है, जितने भी हैं मुझे लगता है ज्यादा हेल्दी बाल आएंगे अब, और इंशाल्लाह। और अब मैंने आगे से थोड़े से इस तरह से बाल कटवा लिए। मैं कहा भाई बर्थडे आ रही है, हर दफा लुक चेंज करते हैं, तो फिर इस दफा भी थोड़ी चेंज होनी चाहिए। और कलर हो गया, लेकिन अभी इस पे कैरेटिन होनी है, तो कलर थोड़ा सा फेंट होकर थोड़ा लाइट होगा, लेकिन यही कलर बहुत डिसेंट लग रहा है। और बाकी मसाज वगैरह भी हो गया। अब मैंने ये सब कुछ करवाया क्यों है, वो इस वजह से कि जैसा कि आप लोगों को पता है कि मेरा पाँव बहुत खराब है। ये देखें, मैंने सोचा एक ही दफा इसको प्रॉपर तरीके से तोड़ लूं, ताकि फिर उसके बाद इसके ऊपर प्लास्टर हो जाए, क्योंकि फिर मुझे नहीं लगता इससे 15-20 दिन खुलना है। तो मैं कहा अपने पहले सारे फैशन पूरे कर लूं। पॉलर का जितना भी काम था वो मैंने आज खत्म कर लिया है। अब मैं सुकून से जाकर प्लास्टर करवा सकती हूँ। मुझे टेंशन नहीं होगी 15-20 दिन कि अब मैंने पॉलर आना है। इसीलिए तो मैंने डॉक्टर को टाला हुआ था कि नहीं अभी आज मैंने प्लास्टर नहीं कराना, अभी एक आधा दिन आप रुक जाए, फिर मैं प्लास्टर कराती हूँ। उसको पता चल जाए ना कि मैंने पॉलर के लिए इतना रिस्क लिया है कि पैर खराब कर लिया है। तो खैर अभी घर चलते हैं और जिक्रिया को चल के सरप्राइज देते हैं। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं कलर कहाँ से करवाती हूँ, मैं अभी नीचे दोबारा से इंस्टाग्राम का पेज मेंशन कर दूंगी, ADS सैलून से। और मैंने तो भाई आज तक अपने बालों का जितना भी काम करवाया शुरू से एंड तक, मेरे बालों को आज तक किसी और ने हाथ ही नहीं लगाया। मुझे सेटिस्फेक्शन ही नहीं होती, यहाँ पे आके सेटिस्फेक्शन होती है। हालांकि बंदा जा कहाँ नहीं सकता, बंदा MM वालम भी जा सकता है, लेकिन बात पता क्या होती है कि आप वहां से जाके कलर तो करवा लेते हैं, उसके बाद आपके बाल नहीं बचते। तो अपने बालों के लिए हमेशा ऑर्गेनिक चीजें यूज करें, और वो वहां से काम करवाएं जहां से आपको ट्रस्ट हो कि यार आपके बाल खराब नहीं होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है, लोग एक डाई करवाते हैं उनके इतने से बाल रह जाते हैं, लेकिन मैंने माशाल्लाह से मेरे ख्याल से मुझे 5 साल हो गए हैं, साल में 2-3 दफा तो मैं डाई करा लेती हूँ। लेकिन मेरे बाल आपके सामने ही है, बिल्कुल ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। कटिंग करवाती रहती हूँ, लुक्स चेंज करती रही। तो मेरा तो भाई यहीं पे ट्रस्ट है। तो अगर आप लोगों ने भी डाई वगैरह करवाना हो, तो मैं नीचे पेज जो है वो लिंक कर दूंगी, आप वहां पे जाके खुद ही बात कर लें। बाद में ये ना सोचे कि मैंने अपनी कमीशन रख ली है। तो खैर बाकी अब घर चलते हैं, घर चल के फिर जिक्रिया को अपने बाल दिखा के सरप्राइज देते हैं कि उसका क्या रिएक्शन होता है कि तुमने आगे से क्या कटिंग करवाई है और पीछे से तुमने क्या कटिंग करा ली है। तो घर जाके उसको दिखाते हैं, फिर मैं आप लोगों को उसका रिएक्शन दिखाती हूँ। फाइनली शायद घर आ चुके हैं। सैड ने कहा था कि अपनी न्यू लुक लेने जा रही, पता नहीं कौन सी न्यू लुक लेके आई है। ये पार्लर से तो आ चुकी है। सस्ता तो दुपट्टा तो उतारो अपना दिखाओ,
शहर अपनी न्यू लुक तो दिखाओ। नहीं, दुपट्टा नहीं। शहर न्यू लुक दिखाओ अपनी, हमें हमें लोग देखना चाहेंगे, लोग देखना चाहते हैं तुम्हारी न्यू लुक कैसी है नहीं यार। फाइनली शहर घर आ चुकी है और शहर आज मुझे कह गई थी कि कोई वो न्यू लुक लेने जा रही है। हाँ जी भाई, न्यू लुक दिखाओ अपनी। नहीं, वो नहीं मैं दिखा सकती। शहर न्यू लुक दिखाओ, लोग देखना चाहते हैं। नहीं, that is लोग personal। शहर लोग देखना चाहते हैं। नहीं, मैं नहीं दिखा सकती। शहर अच्छी है बुरी है, लोग देखना चाहते मैं हैं। लाइट ऑन करती हूँ। लाइट शहर लोग देखना चाहते हैं कि तुम्हारी न्यू लुक कैसी है। नहीं, क्या ये तुम लोग- क्या कौन सा कारनामा ये अंजाम दे गई? लोग नहीं देख सकते। क्यों लोगों की आंखों में कोई काला पर्दा आ जाएगा ये न्यू लुक देखने वाले? अच्छा ठीक है, 3 तक गिनो। चलो 1 2 3। सर ये कर लिया तुमने? सर ये क्या कर लिया? कोई लंडे की संड्रेला लग रही है तुम, यकीन मान लो लंडे की 200 रुपए वाली संड्रेला लग रही है तुम। शहर बहुत प्यारी लग रही है, बहुत मनहूस लग रही है शहर। शहर ये तुम्हारा कलर, ये तुम्हारी कटिंग, इससे अच्छा तुम अपने टेंड करा ले। शहर टेंड करा ले, शहर बहुत बुरी लग रही है। शहर विग लगवा ले, शहर टेंड करा के अपनी विग लगवा ले, बहुत अच्छी लगेगी। शहर नहीं, शहर तुम बहुत प्यारी लग रही है। शहर अपने टेंड करा लो, बहुत अच्छी लग रही हूँ। शहर अपने टेंड करा लो, मैं मामा से पूछती हूँ जाके। शहर टेंड करा मेरा लो, दिल ना खराब करो। शहर टेंड करा लो। अभी मम्मा मामा ये जी, क्या लंडे की सिंड्रेला आपने घर बुलाई है, हैं? तो क्या हुआ? ये लंडे की सिंड्रेला, इसके बाल देख रही हो आप? देख लें, ये जान के मेरा मजाक उड़ा रहा है। वो दुपट्टा ले लें। ये जान के इस तरह कर रहा है, कह रहा है लंडे की सिंड्रेला, ये तुम्हारे कैसे मम्मा लंडे की सिंड्रेला है क्या? इसने अपने बालों का इससे चाहिए इसके टेंड कर दो मम्मा पकड़ के। आधी टेंड इसकी वहाँ उम्र पे हो गई थी, आधी इसकी आप कर दो। मामा नहीं मामा, फिर भी देखे मेरे बाल सही कहे अगर आपने, फिर आपने कहना ब्लॉग में मेरे बाल खराब आए हैं। एक तो मम्मा के बाल, मम्मा का मेकअप, मम्मा कहती है जब तक मैं सही ना हूँ ब्लॉग में ना लिया करो। हाँ तो सही बात है, जब तक मैं मेकअप ना किया मामा हमने सिर्फ vlog हाल में इधर लिया मेरी करो। बात। अम्मा आप इसके बालों का बताओ क्या करना है? ये क्या इसने ये आगे से क्या इसने पफ निकाले हैं, ये खुसरों वाले पफ इसके। मम्मा बकवास ना इसमें ये इसमें जनानों वाली आदतें कहाँ से आती जा रही हैं दिन ब दिन? मामा कैसे बोलो वर्ड्स जरा। यूज कर? मम्मा उसके बाल देखो, बाल देखने के बाद तो। मामा की तरफ करो जरा। हाँ जी मम्मा, हाँ जी बेटा, क्या कहना चाहोगे आप इसके बारे में? मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगी। यार मम्मा इतनी, मम्मा ये इसमें जिग्रिया बहुत प्यारी लग रही है, माँ, उसको इतना प्यारा डाई दिन ब दिन ना आपकी वजह से इसमें बहुत बुरी आदतें आती जा रही है। मैं बता रहा हूँ आपको, इसकी हरकतें खराब होती जा रही है दिन ब दिन। ये इसमें लड़का आ रहा है यार, मानो ये मुझे कल उसने मेरी पैंट शर्ट मैंने शुरू कर देनी है। मानो मुझे आंखें मार के ना, तो तेरा मम्मा ये देखो जरा इसकी मम्मा ये क्या यार मम्मा, हेयर करा लिए हैं। मम्मा इससे अच्छा इसकी टेंड करा दो। मैंने बता रहा हूँ मैं आपको। मैंने इतने उम्र किए कि मेरे बाल कट के इतने छोटे हो गए हैं। मम्मा ये आगे से तो मुझे लग रहा है चूहा इसके बाल खा गया था रात को। अदिला बाजी कह रही है कि कैसे कहते हैं, तो मेरी पब्लिसिटी करने की बजाय अदिलाबाजी को पैसे आप तो बुरे लिए हैं, काम आपने इसका कैसा कर दिया, उसके बाल ही आधे रह गए हैं। बेटा हमें ये उसके तो स्टाइल है। पैसे देने के बाद लोगों को लिए काम मम्मा के पैसे देने के बाद लोगों को बालों की लेंथ लंबी चाहिए होती है, इन्होंने छोटी कर दी है। शहर तुमने पैसे बुरे दिए ना? पूरे लिए उसके बाद पैसे कितने पूरे छोटे दिए। कर- शहर झूठ ना बोल। मेरा दिल खराब कर रहा है। वो कह रही है छोटे करवा के आई है, उमड़ा किया उसने, तो लोगों ने कट किए हैं। लोग पैसे देने के बाद अपने बाल लंबे करवाते हैं, ये कैसा पार्लर है, बाल छोटे होते जा रहे हैं पार्लर के पैसे पार्लर देने के तक बाद। की और एक्सटेंशन लगा दी हो। मामा ये देखिए, वैसे मैं क्यूट नहीं लग रही? छोटी बहुत छोटी। क्यूट लग रही है, बहुत क्यूट लग रही है माशाल्लाह। तौबा तौबा तौबा, बहुत मनूस लग रही है शहर। नहीं माशाल्लाह। मम्मा बंदा 200 रुपए में वैसे संड्रेला के बाल ना है, यकीन मानो। ना ऐसे करना, उसको तंग कर। इसकी कल टेंड कराते हैं, 3-4 दिन का ब्लॉग, 3-4 दिन का ब्लॉग का कंटेंट भी निकल आएगा इसके टेंड कराने के बाद। मम्मा मान ले इसके टेंड करा देते हैं हम। जिगरा ना शहर बहन को प्यार कर। उसके बाल तो देखो मम्मा, कलर ये मम्मा शहर चिट्टे होते जा रहे हैं, मम्मा शहर के बाल चिट्टे होते जा रहे हैं। जिगरा ना बड़े बाल। यार शहर बात मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम्हारी मेहरबानी जाके काला कोला लगवा लो अपने सर को। मामा इससे मेरा दिल मम्मा इससे को काला कोला लगवा ले जाके, जो आप लगाती हो। वो एडी सैलून से ओ मैसेज आया है कि आप भाई, अगर आपने पूरे पैसे देके अपने बाल लंबे की जगह छोटे कराने हो तो एडीएस सैलून पे चले जाएं आप, नीचे का नंबर दे देंगे आपको। कहता है बाल छोटे करवा ले। हाँ जी। जो लोग देख रहे हैं ना, जो लड़कियां देख रही हैं ना, उनको पता है कि ये बहुत प्यारा कलर है, मोका ब्राउन कलर है ये। और मेरे बाल मोका ब्राउन जगह तुम 250 रुपए वाला काला कोला लगवा लो तो मुझसे ज्यादा खूबसूरत लगोगी। इट्स डील, बाजी ने डील लगाई हुई थी और मैंने अभी इसके ऊपर कैरेटिन भी करवाना है। लोग मैकडॉनल्ड्स की डील लेते हैं, केएफसी की डील लेते हैं, यहाँ पे एडीएस सैलून की डीलें लग गई हैं।
यार भाई। मम्मा सुंबल को छोड़ दे इस वक्त, पहले मेरे बाल देख। ये मम्मा की दोस्तों के रात के फोन आने बजे शुरू हो जाते हैं। मम्मा इनकी कुछ सीक्रेट बातें होती हैं। मनी आइस्टल इन्होंने कुछ सीधा निकालना है नया। बता दे, मैं अच्छी लग रही हूँ। माने कसम से बहुत अच्छी लगी। मम्मा मैंने कल अपने बाल काले कर लेने हैं। मम्मा क्या तारीफ करो उसकी। मम्मा मेरी बात सुनो, मैं अपने जाती पैसों से भी यूरो जाकर इसे काला कोला ला के देता हूँ, इसे को काला कोला लगा ले, ठीक है? जी क्या आप सही बताओ उसके बाल कितने प्यारे लग अच्छा रहे मैं ऑनर से एक्शन दूँ तो तुम्हारे बाल बहुत ही मनहूस लग रहे हैं। तुम्हारी मेहरबानी हमने टेंड करा दो, सेट टेंड करा दो। हैं। जी क्या मम्मा की कसम खा के बताओ उसके बाल कैसे लग रहे हैं। सेट टेंड करा लो, जाओ यहाँ से। सेट टेंड करा लो अपनी, सेट टेंड करा लो। ओए हाँ, ये जो इसकी दोस्त है ना लाइफ में, मेरा ख्याल से उसे देख के कराएंगे क्योंकि उसके बाल हैं ही छोटे। उसने से कह दिया ना तुम भी छोटे करा लो अपने बाल। ये स्टाइल है तुम्हें। शहर आ गई तुम्हारे बाल इतने तरह से छोटे छोटे, तुमने और छोटे करा लिए। तुम्हारे बाल की लेंथ नहीं अब बढ़नी है। क्या चाहो थोड़ी देर मुझे अकेला छोड़ दो। तो भाई अब शहर को सही ऑनेस्ट रिएक्शन देते हैं। शहर मैं तुम्हें सही बात बताऊं, तुम्हारे बाल बहुत अच्छे लग रहे हैं। नहीं मजाक से हट के, शहर तुम्हारे बाल बहुत अच्छे लग रहे हैं। जाओ यार। शहर तुम्हारे बहुत प्यारे लग रहे शहर तुम्हारे बाल बहुत अच्छे लग रहे हैं। वो लेता बाल है, तुम्हारी शक्ल नहीं अच्छी लग रही, बाल तुम्हारे बहुत अच्छे लग रहे हैं। जलील कर दिया ये देखिए। मामा बाल अच्छे लग रहे हैं इसके, लेकिन नो डाउट, लेकिन इंसान जितना मर्जी अपने बालों के ऊपर पैसा लगा ले, जब इंसान की शक्ल सही होनी नहीं है तो फिर फायदा बालों पर पैसा लगाने का। अच्छे लग रहे हैं। हाँ बहुत अच्छे लग रहे हैं शहर, ऐसे लग रहा है ऊपर ज्यादा कलर दे की टाइमिंग दे दी, नीचे कम दे दी है। मामा यार सही बताया मुझे, सीरियस यार मामा सही बता दें आज हैं। से। यार कसम से क्या आपको मेरी कसम खा के यार बताओ, शहर बाल तुम्हारे कैसे बाल बहुत खूबसूरत लग, बहुत प्यारे लग बस कुछ शक्ल पे भी अपना 5-10 हजार रुपया लगा लो उम्र से आने के बाद। वैसे तो बहुत नूर आया हुआ है, लेकिन ये जो तुम्हारे ब्लैक हेड्स दाने वगैरह निकले हैं ना, को 5-10 हजार रुपया लगा के ना सही करा लो। मामा वैसे मैं प्यारी लग रही हूँ ना। उई हाँ भी अच्छी लगी। हाँ, उई लंडे की सिंड्रेला लग रही है तुम, यकीन मानो। सो गाइस अगर आप लोग भी ऐसी कटिंग करवाना चाहते हैं तो प्लीज मेरे आने वाले व्लॉग्स देखते रहिए। मैं इसके ऊपर केराटिन करवाऊंगी ना तो ये कलर फेंट हो जाएगा और ये और अच्छा कलर। ये कलर फेंड हो जाएगा, फेंड। तो भाई ये जेलस हो रहा है क्योंकि इसके पास ये बालों की नेमत ही नहीं है। भाई मेरे पास से लंबे लंबे बाल हो जाएंगे, मेरी टेंशन नहीं लेनी। तुम लोगों ने जब तक हमारे तकरीबन 10 हजार नहीं ना कराने, अब मैंने तब तक बाल नहीं कटाने अपने। जिस दिन 10 हजार होंगे उस दिन बाल कटाऊंगा, मैंने आज ये वादा कर लिया है। तो तुम्हारे इतने इतने बाल हो जाए। मैं कहता हूँ मेरे बाल पाँव तक लगने शुरू हो जाए, पाँव तक मेरे बाल आ जाए। जब तक 10 हजार तुमने सब्सक्राइबर्स नहीं कराने, मैंने भाई बाल नहीं कराने, ठीक है सर? डन करो। कल हमने वैसे एक दावत पे जाना है, वहाँ पे मैं व्लॉग बनाऊंगी और मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करूंगी। और साथ कल हमने पैकेट्स बना लिए सारे, ये देखें, ये सामने यहाँ पे जमजम पड़ा है, ये सारे हमने पैकेट्स वगैरह बना लिए हैं। तो ये कल सब में सहजा तुमने सुबह यूनिवर्सिटी जाना है, जब तुमने डिस्ट्रीब्यूट करने हैं तो तुम वहाँ पे ब्लॉग बना लेना, ठीक है? हाँ ठीक है। ये सारी खजूरें जो हम वहाँ से लेके आए थे, ठीक है भाई? ये भाई खजूरें बड़ी मजे की हैं। वैसे मैंने कल मामा की फ्रेंड की तरफ दावत पे जाना है, सुंबल नाम है उसका, उसकी तरफ हम जरूर व्लॉग बस उन्हें कहना पैसे पूछे थोड़ी और भिजवा दें, दावतें शावतें बाद में करें, पैसे पूछे थोड़ी और भिजवाएं, पैसों की बड़ी शॉर्टेज है। सुंबल ने पहले ही हमें 5-5 हाँ, हजार 5 हजार रुपया मैंने जिंदगी में कोई इकट्ठा नहीं देखा। 5 हजार सुंबल ने हमें 5,000 रुपया दिया, मुझे और जिक्रिया को। हाँ 5 हजार दिया है। तो इसी के साथ इधर ही इस व्लॉग को फुल स्टॉप लगाते हैं। आपको हमारा आज का पसंद आया प्लीज लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, और कमेंट्स में लाजमी बताएं कि मेरे बाल कैसे लग रहे हैं। हाँ बस ये कह देना बहुत मनोस लग रही है। अच्छा बाकी का सीन कल सारा होगा यार, अभी 3-4 दिन व्लॉग आएंगे उम्र वाले, जिसमें हम ये सारा डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, दावतें वगैरह खाएंगे। आपको पता है भाई, जिस बंदे ने दावतें पाड़नी हो ना, उम्र अभी हमने बहुत सारी दावतें करनी है। हाँ बहुत सारी दावतें पाड़नी है, करनी नहीं है, पाड़नी है हमने, ठीक है? कल अभी हम करेंगे ये सारा डिस्ट्रीब्यूट वगैरह, उसका व्लॉग आपको गलत से मिल जाएगा। अगर आपको हमारा चैनल पसंद है प्लीज लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, एंड कीप वाचिंग फॉर अमेजिंग कंटेंट। सब में सहजा तुमने सुबह यूनिवर्सिटी जाना है, जब तुमने डिस्ट्रीब्यूट करने हैं तो तुम वहाँ पे व्लॉग बना लेना, ठीक है? हाँ ठीक है। ये सारी खजूरें जो हम वहाँ से लेके आए थे, ठीक है भाई? ये भाई खजूरें बड़ी मजे की हैं। वैसे मैंने कल मामा की फ्रेंड की तरफ दावत पे जाना है, सुंबल नाम है उसका, उसकी तरफ हम जरूर व्लॉग बस उन्हें कहना पैसे पूछे थोड़ी और भिजवा दें, दावतें शावतें बाद में करें, पैसे पूछे थोड़ी और भिजवाएं, पैसों की बड़ी शॉर्टेज है। सुंबल ने पहले ही हमें 5-5 हाँ हजार 5 हजार रुपया मैंने जिंदगी में कोई इकट्ठा नहीं देखा। 5 हजार सुंबल ने हमें 5,000 रुपया दिया, मुझे और जिक्रिया को। हाँ 5 हजार दिया है। तो इसी के साथ इधर ही इस व्लॉग को फुल स्टॉप लगाते हैं। आपको हमारा आज का पसंद आया प्लीज लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, और कमेंट्स में लाजमी बताएं कि मेरे बाल कैसे लग रहे हैं। हाँ बस ये कह देना बहुत मनोस लग रही है। अच्छा बाकी का सीन कल सारा होगा यार, अभी 3-4 दिन व्लॉग आएंगे उम्र वाले, जिसमें हम ये सारा डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, दावतें वगैरह खाएंगे। आपको पता है भाई, जिस बंदे ने दावतें पाड़नी हो ना, उम्र अभी हमने बहुत सारी दावतें करनी है। हाँ बहुत सारी दावतें पाड़नी है, करनी नहीं है, पाड़नी है हमने, ठीक है? कल अभी हम करेंगे ये सारा डिस्ट्रीब्यूट वगैरह, उसका व्लॉग आपको गलत से मिल जाएगा। अगर आपको हमारा चैनल पसंद है प्लीज लाइक करना मत भूलना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, एंड कीप वाचिंग फॉर अमेजिंग कंटेंट ओनली ऑन ZS व्लॉग्स।